यार जब भी मैं सोचती हूँ कि आज के बाद कोई वीडियो मैं नहीं बनाऊंगी, तभी मेरे अंतरात्मा से आवाज आती है कि उठो बालिके, अपने कर्तव्य का पालन करो। और मेरी उंगली यूं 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 मैं रोकती हूँ यार बहुत, लेकिन वो थरथराते हुए कांपते हुए मोबाइल को पकड़ लेती है। मेरी कोई गलती नहीं है, लेकिन बेवजह का मैं अपने घर वालों की नजर में बदनाम हूँ। कोई समझाओ उनको। यार जब भी मैं सोचती हूँ कि आज के बाद